साइलेंस। हाँ कोयल जी से पकड़िए। रोल। मैडम ओके मैडम रोल। ये ओके ब्लॉक। हाँ ओके, बीच में इसी में कॉम्पैक्ट कर लेना थोड़ा सा। रोल। रोलिंग एक्शन। हटो। अगर भोजन के वक्त छोटू भी साथ में होता तो बहुत नहीं सर आओ आओ से। हाँ रोल। हाँ ये आ जाएंगे। रोलिंग सर। रोलिंग एक्शन। आओ आओ। अगर भोजन के वक्त छोटू भी साथ में होता तो बहुत मजा आता। जी वैसे फूफा जी आप ऐसे टहलते टहलते ही खाना खाते हैं क्या? खाना खाते वक्त है ना हम बहुत ही सख्त मेहनत करते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि खाते खाते अगर ज्यादा खाया जाता है और खाने से है ना जल्दी से मैंने तेल से खाने से जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है, पच जाता है, हजम हो जाता है। वैसे क्या कहता है? समझे कि नहीं समझे? समझे कि नहीं समझे और डिटेल में समझाएं। थोड़ी सब्जी मिलेगी? समझ गए। कुछ और लेंगे? सब्जी दाल? सब्जी दे दो। सर थोड़ा पीछे। हाँ ये हाँ हाथ आगे बढ़ाइए। हाँ कुछ और लेंगे? सब्जी दाल? सब्जी दे दो। सब्जी हिंदी में कहा। और लेंगे? नहीं ठीक है। वैसे हमारे बाबूजी कहते हैं कि मेहनत से बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए डरते डरते। हाँ क्योंकि वो बाबूजी है और हम फूफा जी है, वो भी बरेली वाले। वैसे हमारी तोंद जो है ना बहुत बाहर निकली हुई है, हमें पता है कि चौराहे तक फैली हुई है, लेकिन क्या करें फिर भी है ना हम रोटी की जगह सिर्फ चावल ही खाते हैं, क्योंकि रोटी खाने में मेहनत जो लगती है। वैसे छोटू क्या खाता है, रोटी या चावल? गोमुख भैया तो दोनों ही चीजें खाते हैं। ये जो पहली लाइन थी ना वो प्रॉपर मिल गई क्योंकि सर का पासिंग भी हुई थी। चलेगा ना? अभी आप यहाँ जाते हुए पूछिए कि वो क्या खाता है। यहाँ से जाऊँ ना? छोटू क्या खाता है? ओके। रोल। रोटी या चावल? रोलिंग। वैसे छोटू क्या खाता है? गोमुख भैया तो दोनों ही चीजें खाते हैं।